तो दारू क्यों पीते हो? वो जवाब दे क्यों पीते हैं? अभी पिए हो क्या? ना अभी नहीं पिए? ना 2 दिन से नहीं। अरे उनसे बोलने दो, मैं आपसे थोड़ी पूछ रहे हैं कि आप पिए हो कि नहीं। थोड़ा कान से कम सुनते हैं बाबा। कम सुनते हो? शराब जाते पीते हैं, थोड़ा दिमाग काम नहीं करता। शराब पी लेते दिमाग काम नहीं करता है। अभी तो नहीं पिए हो? फोर्स में है। अभी होश में हो? नहीं अभी नहीं पिए। अभी नहीं पिए। अच्छा ये बताओ, रोज पीते हो कि कभी कभी? नहीं रोज रोज डेली पीते हैं। अरे तो इसको सुनाई नहीं पड़ रहा बच्चे? सुनाई नहीं पड़ रहा है तो हम क्या सुनाए बहरे को?